क्या आप भी इस बदलते मौसम में सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी से पीड़ित हैं? अगर आप भी दोस्तों परेशान हो सूखी वाली खांसी या बलगम वाली खांसी, या आप सर्दी, जुकाम, बुखार से आप किसी भी तरीके से सांस संबंधित बीमारियों से परेशान हो, अपने बीच में है ये बेहतरीन का प्रोडक्ट दोस्तों स्विफ्ट लाइफ का। यहाँ पे है रिस्पायरेटरी केयर, जो हमें आपको सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, बलगम इन सारी प्रॉब्लम से छुटकारा देने पर काम करेगा। दोस्तों ये बनाया गया है, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, जड़ी बूटियों से बनाया गया है। इसमें डाला गया है तुलसी, जिंजर, यष्ट मधु, पिपली, काली मिर्च, लवांग, कंटकरी, हरतिका, ये कई सारी चीजों के साथ बनाया गया है। ज्यादा जानकारी के लिए दिए गए कॉन्टेक्ट नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, इसका ऑर्डर भी लगा सकते हैं, और नीचे दोस्तों लिंक पर क्लिक करके इसकी एक लॉन्ग वीडियो देख के इसके बारे में ज्यादा जानकारी ले सकते हैं। थैंक यू।